ਸਫੇਦ ਮੋਤੀਆ ਅਤੇ ਕਾਲਾ ਮੋਤੀਆ ਇਹ ਅੱਖਾਂ ਲਈ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਡੇਂਜਰਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸਫੇਦ ਮੋਤੀਆ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਲੋਕੀ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਜਾਣਦੇ ਆ ਪਰ ਕਾਲਾ ਮੋਤੀਆ ਇੱਕ ਇਹ ਆ ਧੀਮਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਧੀਰੇ ਧੀਰੇ ਖਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਔਰ ਲਾਸਟ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆ ਉਹ ਬਲਾਈਂਡ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਔਰ ਇਸ ਚ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਕਾਲਾ ਮੋਤੀਆ ਵਾਰੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਕਾਲਾ ਮੋਤੀਆ ਹੋ ਗਿਆ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਧੀਮਾ ਜੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲੱਗ ਚੁੱਕਿਆ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਦੀ ਅੱਖ ਧੀਰੇ ਧੀਰੇ ਖਤਮ ਕਰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪੀਜੀ ਪੀਜੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸੰਸਥਾਨ ਹੈ ਨਾਰਥ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਉਸ ਵਿੱਚ ਆਏ ਸਾਲ 4000 ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਇਹ ਆ ਰਹੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕਾਲਾ ਮੋਤੀਆ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਔਰ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਫਿਗਰ ਹੈ 1 ਕਰੋੜ 30 ਲੱਖ ਦੇ ਕਰੀਬ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੈ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਫਿਗਰ ਹੈ ਔਰ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਪੀਜੀਆਈ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਨੇ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਸ ਕਾਲੇ ਮੋਤੀਆ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇੱਕ ਵੀਕ ਦਾ ਅਵੇਰਨੈਸ ਵੀਕ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ ਇੱਕ ਵੀਕ ਮਤਲਬ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੇਅਰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਕਸਿਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਾਲੇ ਮੋਤੀਏ ਤੋਂ ਬਚਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਐਸਐਸ ਪੰਡਤ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਪੰਡਤ ਸਾਹਿਬ ਪੀਜੀਆ ایڈਵਾਂਸ ਆਈ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਹੈੱਡ ਆਫ ਦੀ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਸਰ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਡੈਨਿਕ ਸੁਵੇਰਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਨਮਸਕਾਰ ਡੈਨਿਕ ਸੁਵੇਰਾ ਕੇ ਸਭੀ ਸ਼ੋਤਾਂ ਕੋ ਵੀਵਰਸ ਕੋ ਨਮਸਕਾਰ ਸਰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਿੰਨੀ ਕਿ ਸੱਚੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਾਲਾ ਮੋਤੀਆ ਇਹ ਧੀਮਾ ਜ਼ਹਿਰ ਹੈ और लगातार जोड़ा पेशेंट है उनकी अख ना रहता और लास्ट उसकी पूरा विज़न है खत्म कर देता ये बिल्कुल सही बात है क्योंकि जो कालम होती है इसमें आंखों की रोशनी धीरे धीरे कम होती है और उसका पता नहीं चलता नाइन्टी परसेंट लोगों को इसके कोई लक्षण नहीं होते इसलिए उनको इस बीमारी का पता नहीं चलता बहुत कम लोग होते हैं जिनको कुछ लक्षण होंगे जिनमें जल्दी पता चल जाएगा तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि इसके बारे में लोगों को पता हो जागरूकता हो ताकि ठीक टाइम पे इसका पता चल जाए और उसका इलाज हो जाए ये देखा गया कि हमारे देश में जो काली मोते जो मरीज हैं नब्बे परसेंट अभी अनडाइगनोज हैं उनको मालूम नहीं है तो जो आपने फिगर दिया था करीब थर्टीन मिलियन का तो उनमें से यूँ कह लो कि आ, सिर्फ 11 11-12 मिलियन होंगे जो हैं मरीज लेकिन उनको भी पता नहीं है इस बीमारी का और उन सब की आईसाइट को रिस्क उन सबको रिस्क है आईसाइट लूज़ होने का तो इसलिए यह बहुत ज़रूरी है कि लोगों को पता चले इसके बारे में कि काला भी अभी कोई बीमारी है और उसका इलाज करना चाहिए ਡਾਕਟਰ ਜੀ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਕੋਈ ਸਿੰਟਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਆਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਾਲਮ ਹੋਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਧੀਮਾ ਜਾਹਰ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਲੋਕੀ ਕਿੱਦਾਂ ਪਤਾ ਲਗਾਣ ਵੀ ਹਾਂ ਯਾਰ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਾਲਮ ਹੋਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਲਗਾਤਾਰ ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਸ ਵਿੱਚ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਆਪਕਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਨ ਜੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਕਾਲਿੰਗ ਹੋਤੀ ਕਿ ਯਹੀ ਹੈ ਤੋਂ ਇਸ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣ ਵਾਲੀਆਂ ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ आँखों का चेकअप होगा तभी इसका पता चलेगा है ना और कोई इसका कोई तरीका नहीं है कोई एक्सरे नहीं है कोई ब्लड टेस्ट नहीं है जिससे आपको पता चल जाए कि कलम होती है या नहीं है तो इसमें आँखों का चेकअप दूसरा सवाल है कि कब होना चाहिए तो आमतौर पे जो कालम होती है वो चालीस या पचास साल की उम्र के बीच में शुरू होता है तो उस टाइम पे एक आँखों का अच्छा चेकअप होना चाहिए और वो एक ऐसा टाइम रहता है जब आँखों का चश्मा भी बदलता है तो जब आप अपना चश्मा बदलने जाएं चश्मे की जांच करवाने जाएं तो उस टाइम पे काले मोती की जांच भी करवाएं तो उसमें आपको कुछ करना नहीं है जो आपका आँखों का चश्मा टेस्ट कर रहे हैं उनसे यही पूछना है कि वो आपको काले मोती के लिए भी चेक कर लें ताकि वो काले मोती है तो उसका पता चल जाए दूसरी चीज़ इसमें देखने वाली है कि ये किसको इसका ज़्यादा रिस्क है एक तो मैंने उम्र का बता दिया कि 40-45 साल में होता है उसके बाद तो करवाना ही है जैसे जैसे उम्र बढ़ती है इसका जो प्रकोप है वो बढ़ जा बढ़ता जा बढ़ता जाता है उसके अलावा अगर किसी के परिवार में किसी को काला मोतिया है पहले से डायन हुआ या इलाज चल रहा है किसी पेरेंट्स को या यू नो फैमिली में कोई और जो रिलेटिव्स हैं भाई बहन Uh, अगर उनको काला मोतिया है तो हर उस फैमिली में हर किसी को इसके होने के चांसेस ज़्यादा हैं तो उनको खासकर इसका ध्यान रखना और उनको चेकअप ज़रूरी उनके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है जी। जो लोग चश्मा लगाते हैं मायोपिया हैं जिनके आ, उनको भी आ, इसका चांसेस ज़्यादा होते हैं काला मोतिया है बदलने के तो ऐसे लोगों को जैसे मैंने चश्मा पहन रखा है तो जब भी चश्मे का नंबर टेस्ट करवाने जाते हैं जब भी ये चेंज होता है अक्सर देखा गया कि दो तीन साल में साल में कई बार जल्दी इसका चश्मे की नंबर एडजस्ट करना पड़ता है तो जब भी ऐसी सिचुएशन हो तो आंखों का चेकअप पूरा करवाएं और साथ में ये सवाल भी पूछें कि काला मोतिया तो नहीं है तो उसके लिए एक बार देख लिया जाए इसके अलावा अगर किसी के आँख में कोई चोट लगी है या कोई कॉम्प्लेक्स सर्जरी हुई है या कोई आँखों की और कोई दूसरी बीमारी है आ, या किसी और बीमारी के लिए आप कोई इलाज कर रहे हैं कोई दवाई डाल रहे हैं तो उसमें भी इंश्योर करें कि जो जो दवाई डाल रहे हैं उसका कोई साइड इफ़ेक्ट्स तो नहीं है जिसमें काला मोतिया बन सकता है या जो बीमारी है उसकी वजह से काला मोतिया ना बन जाए बाद में तो ऐसे लोगों की भी थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए कि जब आप ना अपने इलाज के लिए जा रहे हैं आ, या पहले इलाज हुआ है और उसकी वजह से काला मोतिया बन सकता है तो उसके लिए भी चेकअप वो पीरियडिकली करवाते रहें ਐਸ ਜੈਸੇ ਸਫੇਦ ਮੋਤੀਆ ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਜਾਣਦੇ ਆਂ ਵੀ ਲੈਂਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਧੁੰਦਲਾ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਸ ਚ ਵਾਈਟਨੈਸ ਆਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਾਲਾ ਮੋਤੀਆ ਦੀ ਕੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਆ ਕਾਲੇ ਮੋਤੀ ਦੀ ਕੋਈ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਾਲੇ ਮੋਤੀ ਦਾ ਅਕਸਰ ਪਤਾ ਤੱਪ ਚਲਦਾ ਹੈ ਜਬ आदमी को जो आसपास की जो नज़र है चीज़ें हैं वो दिखना बंद हो जाती हैं उनका आभास नहीं रहता जैसे हम जा रहे हैं जैसे मैं अगर जा रहा हूँ मैं सामने देख रहा हूँ तो लेकिन आसपास क्या चीज़ पड़ी है उसका मुझे आवाज़ रहता है तो मैं उसके साथ टकराऊंगा नहीं जी। लेकिन काले मोती में क्या होगा कि लेट स्टेज पर तो मेरे को सिर्फ बीच वाला दिख रहा है तो मेरे को सामने वाली चीज़ तो दिख रही है लेकिन आसपास वाली चीज़ें वो नहीं दिख रही हैं तो ये हो सकता है जब मैं आगे जा रहा हूँ तो साल में कोई चीज़ पड़ी है उसे टकरा जाऊँ तो जब ऐसा होना शुरू हो जाता है तो इसका मतलब कुछ गड़बड़ है लेकिन ये बहुत देर बाद होती है ये जब तक ये होता है तो 90 परसेंट के करीब जो नज़र है वह आपकी जा चुकी होती है तो इसलिए कोशिश ये होनी चाहिए कि वो स्टेज ना आए और वो स्टेज ना आने का उसको रोकने का एक ही तरीका है कि आँखों का पहले से ही चेकअप हो रेगुलर चेकअप हो ताकि काले मोती का पता चल जाए सर जैसे हम चश्मा चेंज कराने दुकान पे जाते हैं या किसी भी सेंटर पे जाते हैं वो उन्होंने एक बोर्ड सामने लगाया होता है वो हमारे को पढ़ने के लिए कहते हैं और वो हमें उस हिसाब से हमारे को नंबर लॉट करके हमारा चश्मा बना काले मोतिया का टेस्ट कैसे होता है और इसमें कितना टाइम लगता है या कितना इसमें पैसा जो है इन्वॉल्व रहता है ये बहुत अच्छा सवाल है क्योंकि जब हम चश्मे के लिए जाते हैं तो एक चार्ट पढ़ते हैं जी, और उसके बेस पे आपको चश्मे का नंबर दिया जाता है काले मोती में वो जो चार्ट की पढ़ने की जो जो नज़र है वो ठीक रहती है काफ़ी देर तक तो अगर सिर्फ उस पर डायग्नोसिस करेंगे तो काले मोतिया मिस हो जाता है जी, तो काले मोती को का डायग्नोस करने के लिए दो चीज़ें उस टाइम पे जरूरी होती हैं एक तो जो आपकी आंख का प्रेशर है वो देखना है क्योंकि ये अक्सर देखा गया कि काले मोती के लोगों में जो आंख का प्रेशर है वो बढ़ता है तो जैसे ब्लड प्रेशर होता है उसी तरह से आंख का भी प्रेशर होता है क्योंकि आँख एक बैलून की तरह गुब्बारे की तरह तो उसको एक ऑप्टीमल प्रेशर पर रहना ज़रूरी है ज़्यादा फुला देंगे तो भी नुकसान है और कम फूलेंगे तो पिचक जाएगी वो तो इसलिए 10 से 20 मिलीमीटर मिली मिली मिल के बीच में आमतौर पे प्रेशर होता है तो वो जो आँख का चेकअप कर रहे हैं उनको आँख का प्रेशर देखना देख देखना चाहिए उस टाइम पे दूसरा चीज़ होता है कि जो आँख के अंदर जैसे मैंने जो कालम होती है तो वो बेसिकली उसमें आँख की जो नस है जो ऑप्टिक नर्व है जो आँख को दिमाग से जोड़ती है उस नस को हम देख सकते हैं एक इंस्ट्रूमेंट के जरिए से उसको ऑपथर्मोस्कोप उस कहते हैं तो उसको देखने की अलग अलग तरीके हैं लेकिन ज़रूरी है कि उस नस को भी देखा जाए उसका मुआयना किया जाए एग्ज़ामिनेशन किया जाए कि वो जो नस है वो सही है या उसमें कुछ कमी आ रही है या उसमें कुछ जो उसके जो नस का जो कंटेंट है वो कम हो रहा है जो स्ट्रक्चर है वो कम हो रहा है काले मोती में वो कम हो जाता है तो अगर वो लगे तो उसमें कुछ कमी है आ, या फिर जो प्रेशर ज़्यादा है अगर इसमें कोई भी चीज़ आपको लगती है कैसा है तो फिर तीसरा टेस्ट किया जाता है जिसको हम कहते हैं कि विजुअल फील्ड्स मैपिंग कहते हैं उसमें क्या है कि जैसे मैंने बताया कि जो काले मोती में है जो आँख का दायरा कम हो जाता है तो उस दायरा को माप मापा जा सकता है इंस्ट्रोमेंट्स के ज़रिए से उसके लिए आपको एक स्पेशल इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत पड़ती है वो हो सकता है वो इंस्ट्रूमेंट हर जगह अवेलेबल ना हो लेकिन एक जो आँखों का जो अच्छा क्लिनिक है उसमें जो नज़र टेस्ट करते हैं जो आंख का प्रेशर टेस्ट करते हैं और जो आंख को अंदर को जो भीतर को जो देखने की चीज़ है वो एक जगह हो सकता है तो ज़्यादातर तो जो डायग्नोसिस है वो उसी उन्हीं चीज़ों पे रहता है और अगर उसमें हमें लगता है कि काले मोतिया है तो फिर आगे के टेस्ट हम कर सकते हैं तो वो एक बहुत ज़रूरी चीज़ है तो काले मोले काले मोती की जो डायग्नोसिस में वो एक बहुत अहम भूमिका अदा करती हैं जो एक अच्छा आँखों का जो एग्ज़ामिनेशन है जो चेकअप है वो बहुत ज़रूरी है अच्छा डॉक्टर साहब अब इसका इलाज क्या है कालम होती है से कैसे मतलब कि बचा जड़ा जा सकता है इसका इलाज तो जैसे मैंने बताया कि इसमें आँख में आँख का जो प्रेशर है वो अक्सर बढ़ जाता है तो उसका जो प्रेशर है उसको हम कम करेंगे इलाज करने के लिए और उस प्रेशर को कम करने के लिए अलग अलग तरीके हैं वो दवाई से भी कर सकते हैं वो लेज़र से भी कर सकते हैं और ज़रूरत पड़े तो फिर उसका ऑपरेशन भी हो सकता है वो किसको क्या चाहिए किस मरीज़ को क्या चाहिए वो फिर मुआयना करके पता चलता है क्योंकि जो होती है वह एक कॉमन टर्म हम यूज़ करते हैं लिक्स के अंदर और भी कंडीशन हैं और भी इसके डिफरेंट वैराइटीज़ हो सकती हैं उस पर डिपेंड करेगा कि उसका जो हम इलाज है वो कैसे करेंगे है? सर डॉक्टर साहब मेरा लास्ट क्वेश्चन है काला मोती जैसे हो गया 50 परसेंट पता चल गया फिफ्टी परसेंट नज़र चलेगी कि ऐसी जब तुम ऑपरेशन करोगे तो मैं वो फिफ्टी परसेंट जी मेरी नज़र जा चुकी है वो वापस आ जाएगी तो नहीं भी एक बहुत अहम सवाल है ये भी क्योंकि लोगों को अक्सर ये थोड़ा सा भ्रांति होती है कि जैसे सफ़ेद मोती का ऑपरेशन किया और नज़र वापस आ गई काले मोती के ऑपरेशन के बाद नज़र वापस नहीं आती है जो लॉस है वो परमानेंट है ऑपरेशन इसलिए किया जा रहा है ताकि और नज़र डैमेज ना हो तो बल्कि कई बार ऐसा भी होता है कि कल होती है कि ऑपरेशन के बाद नज़र थोड़ा सा कम हो जाती है जो बाद में रिकवर हो जाती है आ, लेकिन जो जो परमानेंट जो डैमेज हुआ है वो वो रिवर्सबल नहीं है वो क्योरेबल नहीं है इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि टाइम रहते उस पता चल जाए ਉਸ ਦਾ ਇਲਾਜ ਹੋ ਜਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਆਦਾ ਸੇ ਜਿਆਦਾ ਜੋ ਨਜ਼ਰ ਉਹ ਬਚੀ ਰਹੇ ਔਰ ਹੋਗੇ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਹੋ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। ਨਮਸਕਾਰ। ਦੇਸੀਗੇ ਐਸ ਐਸ ਪੰਡਵ ਸਾਹਿਬ ਪੰਡੋ ਸਾਹਿਬ ਹੈਡ ਆਫ ਦੀ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਹੈ ਐਡਵਾਂਸ ਹਾਈ ਸੈਂਟਰ ਪੀ ਜੀ ਆਈ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਲਗਾਤਾਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਾਉਣਾ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਲੇ ਮੋਤੀਆ ਇੱਕ ਯਹੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਅਗਰ ਇਹ ਲੱਗ ਜੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਜ਼ਨ ਜਿੰਨਾ ਕ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਫੇਦ ਮੋਤੀਏ ਚ ਅਕਸਰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਾਨੇ ਆ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਜਿੰਨਾ ਵਿਜ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਪਰ ਕਾਲੀਆ ਮੋਤੀਏ ਚ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਵਿਜ਼ਨ ਘਟਣਾ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਪਰ ਜਿੰਨਾ ਵਿਜ਼ਨ ਚਲਾ ਗਿਆ ਉਹ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਫਿਗਰ ਹੈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਫਿਗਰ ਹੈ और लोकांनु इस चीज दा पता नहीं जिस कर के इस देश संबंधित टेस्ट कराने बड़े जरूरी ने मैं दिनेश गोयल कैमरामैन समिति के दे नाल दैनिक सुरा टीवी ली चंडीगढ़ तो देश दुनिया की हर खबर सबसे पहले देखने के लिए फॉलो करें दैनिक सवेरा टीवी YouTube Facebook Instagram एक्स और WhatsApp चैनल पर